बैक स्वागत है भाई एक और नए वीडियो में। कैसे होगा सर? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होगे। तो अभी भाई लोग हम आए थे यहाँ पे मीत की जीटी की लेने, क्या साइलेंसर लेने के लिए आए थे। सो अभी आए थे हम भाई मीत की जीटी के साइलेंसर लेने के लिए, और साइलेंसर तो पसंद आ गया है। वो लोग बिलिंग कराएंगे, फिर यहाँ पे आ रहे हैं गाड़ी पे। और अब हम जा रहे हैं कहाँ? निकोल भाई ये है मीत के पापा और ये गए दुबई। पप्पा जोता है नहीं जोता है मनोज जोता लागी प्राइवेट हो रहा है भाई ये अपना, प्राइवेट पर्सनल हो रहा है। अब मुझे लोग बता कर कि प्राइवेट हो रहा है। अब तुम बोले अब तो आओ जी भाई तेरा गुंडा है रे, मर जानो में नहीं रखदा भी। मैं भाई जो कुछ भी हूँ इसकी वजह से हूँ, इसकी वजह से हूँ मैं। ये नहीं होता भाई मैं भी नहीं होता। मतलब जिंदा जिंदा कहूँ, जिंदा कहूँ છું यार હું। अरे लोग જોઈએ બરોબર પણ जिंदा कहूँ છું પણ હું जिंदा कहूँ થોડા કહે ને તને મેં। આજ લોકો યાડી ના કરે આજ आज जो हमारी है मैडम ने जी એવું તો કેવું હશે ફોન પડી જાય। तो बाकी भाई अपने 2 फरवरी से कुछ लागू हो रहा है यूट्यूब में। 10 नहीं पहले कितना था पता है? 10 मिलियन वो व्यूज चाहिए थे और 4000 का वॉच टाइम चाहिए था। अभी 2 फरवरी से 8000 का वो अपना वो चाहिए वॉच टाइम, और 20 मिलियन व्यूज चाहिए। जब हमारी बारी आई यूट्यूबर बनने की तो भाई इन लोगों ने बाजी ही पलट दी। खाली वॉर्म पे आटा मेरा 5वां धोरण में आता। चला जी हमारा महीना 2 महीना दे चालू आटा मेरा 5वां में आता। तू जे बोले नहीं ना आयो ना आयो 50। हां तो बाकी भाई मैं अपनी एक्टिवा के लिए एक एग्जॉस्ट ले रहा हूं। अरे 6G में नाखू હોય તો કેમ નું રહે? तू घर जा भाई, जो ताली 6G માટે અહીંયા बताओ आयो रेडी रहो मत कर हाइड कर दे। ये है ना, ये नंबर प्लेट है और ये बंदा है कालिया जानते हैं मेरे गाइस लोग। और क्या रेड रूस्टर निकल अपने बाइक में लगा रहा है। और वो डीबी जोर से बोले? क्लीनर डीबी क्लीनर क्या बोलते हैं उसको, कुछ तो बोलते हैं वो नहीं लगाने वाला है। मतलब बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगा। कोई भी पुलिस वाले को जानता है, ये नंबर प्लेट डालो उस पर और चालान करो बरोबर, ई चालान कराओ। ये रहा फेस दिखा दे गाड़ी का बाइक का ओनर ये है, ठीक है। और BGMI की आईडी है ओजी मीत। जाके रिपोर्ट मारो सब लोग इसको। और जिम्बो देखा ही है जो वो देखा है। तुम भागते जाओ क्या कबूतर नहीं आज मेरे कालू का बर्थडे रुको ना उड़ेंगे नोट गुलाबी। रेड रूस्टर ओरिजिनल है ना? रेड रूस्टर ओरिजिनल हमारी जाने है, मिलते ही नहीं है डुप्लीकेट। कितने में मिलेगा रेड रूस्टर? इधर 70,522 कितने का सबसे बेस्ट तो कितने का नहीं आया क्यों? मेटा में ब्लॉग बनाइस ना हैं? एक बाजू तू कर दे, एक बाजू मुंह कर, कुर्सी लेते तो बाकी भाई अभी आ गए अपने SSP साइलेंसर। कुर्सी लेते हैं तो भैया हमारा ब्लॉग चालू था। मजा आई है। पकड़ने आ देसी मुंडे पिंडी आते दिलानी कोई भाड़ू क्यों के नहीं Want some lights? मजबूत फिट है। मारे भाई जो पर्स वाला पाया हालो तम ठीक है थवान नहीं। अरे तारी अरे तेज कर ये था नहीं एक बोल हो गर्मी થાય છે તો એસી જવું પડશે પંખો નહીં આરામ છે ન્યા નહીં કરું પંખાનો ઘરમાં खुल्यू फाइनली। તું ખોલ ના
દેશી મુંડે પિંડી યાતે દિલાની કોઈ પાડું નહીં તો હું કરું આ બાજુથી માટે લે હું કરું મારું એક નહીં તું તાર કાંઈ નહીં કરું ભાઈ તને એક તો કાંઈ ખબર પડતી નહીં આનું શું કહેવાય આને બોલ્ડ કહેવાય નટ કહેવાય નટ બોલ્ડ કહેવાય देव मेहनत कर रहा है लेकिन हो नहीं रहा देव से क्या फायदा तेरे जीव का હાજી હાર્ડ વર્કિંગ अजी आँखों नहीं थी आँखों नहीं थी हाँ ये दोनों देखो गाड़ी पकड़ कुछ काम का नहीं है पकड़ना है नहीं મારો ફોરામ આવે છે યા કેવું લાગ્યું आ जाओ भाई કાચી મેકી ગાઈસ હવે આવી ગયો તે હલાઈ ને अलाई नहीं पाड़ी ना तो ये हली ज गई आखी समझो બુલેટ છે શું છે मैं हूँ कीधु तू હું એમ જ બોલું તો કામ तू चुप रह साला અરે હવે અરે આમ જ ફેરવતા હતા હું આમ તો ફેરવતા હતા ખુદ બી एक पर्सन ते हूँ कीधु तू मारी बाजू तारी बाजू खेचता था मारी बाजू खेचता था मोली बाजू મને કોઈને આવડતું નહોતું મને આવડતું ખાલી બોલતો તે મને કીધું तने खाली कैमरा उपाड़ता ज आवड़તું હતું હાટ આવા લાગશે એસએસપી હવે સાયલેન્સર કાઢી બી અવાજ સાંભળી લઈએ नहीं બહુ મસ્ત અવાજ આવ્યો खबर से એકવાર એકવાર શું 2 મિનિટ થાય વાર લાગે વિધાઉટ સાયલેન્સર હજી એકવાર બંધ ક્યાં કરી દેશો આળા વગાડતો ને एसएसपी घर पे ट्राई किया घर पे नहीं हुआ पड़ भाई गई लेकिन वो नहीं था पाना नहीं था इसकी पड़ के घर पे करते करते फिर यहाँ पे आ गए हम लोग यहाँ पाना नहीं था क्या घंटा पाना नहीं सब कुछ तो तेरे पास है वो निकल रहा था उसको पूछ ले मिला ने फोन करके फोन आ गया तो बाकी भाई अभी हम जा रहे हैं जिम और जिम में लेग डे ओए ये बोल रहा है कि हम पे पाना नहीं था રામ રામ ભાઈ मुसलमानों संभल जाओ ये वालेकुम सलाम, दुनिया अब्दुल। जाने वाली चल जा दफा हो मेरी जिंदगी से दफा हो वीडियो बनावा आइन खाली माथी दुखे यार आज कहीं ना आता है पर बनी जाए वीडियो बनने वार लागे हुई जाऊं राते नहीं होंगे यार नहीं तो भी आई ना भाई हुई तो भाई की तो बेन तार आखिरी बात बेन की तो बस आई हाँ बेन की दी आई मेरी प्यारी बहना ओ आई ना नहीं बंद करना सॉरी ए भाई ये वीडियो बनाने नहीं आ रहा है मेरी आई जाओ वीडियो बनावा मार भाई प्लीज मार भाई हम ने હું પછી ફ્યુચર માં બની ગયો માર ભાઈ આવો મોટો ભૂલી જાજે મને હાલ ભૂલી જાતો તને નહીં ભૂલું તું ભૂલાય મત નથી માર ભાઈ તારું મોઢું છે ભૂલાય એવું अरे आई ने गाइस ये नहीं आ रहा है वीडियो बनाने के लिए तुम कुछ कहो यार इसको कमेंट सेक्शन में गाड़ दो मन गाड़ दो कुछ कहो कमेंट सेक्शन में यार इसको मुझे गालियां दे दो गाली मत दो इसको पर इसको बोलो कि आ जाए मेरे वीडियो ये में बोल कि भाई आपको कोई काम नहीं आएगा मुसीबत के समय आपको अकेले रहना पड़ेगा वो मिलन था वो भी चला गया घर पे भयान का पता नहीं क्यों चला गया घर पे अरे ये कौन है ये तो मिलन है ओ माय गॉड कहाँ से आया तू कहाँ से आया भाई तू घर से वापस आया मेरे लिए ओ माय गॉड हाँ बोला इसने क्या क्या कैसे नहीं पकड़ के लाया मार के लाया घर से यहाँ तक डोपा ये क्या खाया तू आज इन हमारी अंदर नहीं ला रही है नहीं ला बाकी भाई चेक करो इसकी पर्सनालिटी चेक करो पर्सनालिटी है इसका मेरा मत चेक करो आम जी वीडियो में मजा आवे ना मजा क्या ही नहीं बाकी भाई एक बंदा आ रहा है वीडियो बनाने के लिए मेरे लिए स्पेशल अपना घर से यहाँ तक जिम तक और बस वीडियो बनाएंगे और चाय वा पिएगे मफत नहीं क्या मफत नहीं मान नहीं पियो तारे पियो मफत नहीं पियो इसको पता नहीं चाय की बहुत लत लग गई है आजकल से अच्छी बात है ओए होए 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 मौसम देखो गाइस इसके 30 के पर फिर भी ये चांदी लाया इसके लिए आना 30 के से एक 10 रुपया ની ચા નહીં લાયો તું YouTube में पैसा तो એવું કરે છે હવે ચા માટે હું લાઈનમાં ઊભો તો અને મને ફોન કરીને એવું કીધું ફટાફટ આય તો તાર કેવું ઊભો હે ઊભો છું શાંતિ બધું ખોટું બોલે છે લાઈનમાં ઊભો છું
નહીં કીધું ખોટું બોલે છે નહીં કીધું ક્યાં જવું છે હવે હવે શું છે ફોટો આવી ગયો બીજી વાર ના આવે હેડો વાંધો નહીં જો આપ લોગ આવ્યો ને તો બીજી વાર તો તું રોઈને મરી જાય ને તોય અરે આવશે તું ગમે ને તા ઘરે આવીશું પણ વાંધો નહીં ચા નો લાવ આના માટે ચા નો લાવ ચા માટે એકદમ આ ચા આવશે 32 કે છે આના 32 કે કેટલા ચાજે ને લાઈન માં ઉભો રહેજો વારો આવે મને QR કોડ મોકલી દેજે એટલે હું તને મને ફોન ના કરાય અપાવડાઈ દે ચા તું ન્યા જાજે લાઈન માં ઉભો રહેજે અને તારો વારો આવે એટલે તું મને QR કોડ મોકલી દેજે હું તને પેમેન્ટ કરી એક હું તું 10 ચા લઈ લેજે બસ 10 હું તો પીરો એટલી લઈ લેજે આ તો વ્લોગ માં બોલે ભાઈ તો ના પાડ દે કે નહીં હા ના નહીં આપે નહીં પ્રાણ જાય વચન ના જાય માર તો બધું જાય 1008 જાવું જ છે મારા ભાઈ એ આ તો એ ચડ્ડી ના દેખાવી જોઈએ ખાલી એ मारा ऐसे मारने में तो गाइस ये पहला नंबर है भाव खा इसने बहुत भाव खाया मेरी वीडियो में आने के लिए तब चोल आगे बात ना देख मन ना को इज्जत मजाक ए तू आगो जा मारा दे दो मने तो मैंने इसको माफ कर दिया कि भाई है अपना और मैं भाई अपना मने नहीं मने आगो मैं इधर से दूर चला जाता हूँ मैंने ये लोग के चक्कर में मेरे को ब्लॉग माटे चाले ब्लॉग माटे भाई ब्लॉग माटे नहीं आवे लकीन लई ले नहीं आवे हार वार મળીએ भाई जाऊ से घरे टाइम नहीं है ना कौन काम से बहुत सारा टाइम है पैसे वाले लोग बाकी मैं मिलता हूँ मैं आपको अब कब कभी नहीं मिलता हूँ जल्दी मिलता हूँ मैं आपको मिलता हूँ कभी नहीं ये मेरे बहुत काम आया है पता नहीं कौन है मजाक करो कुछ काम नहीं आया क्या मैंने इसको बोला था 2 बजे आया 4 बजे गाइस ये मेरे नाम पे व्यूज छाप रहे हैं इसके खुद के व्लॉग में आ नहीं रहे हो मेरे व्लॉग में छापेगा मैं कभी भी इमोशन नहीं शो करदा जेड़ा कोई ना करी मैं कमे ओ करदा पेट पिछे जो मखोल जांदे डाई